इन आर बुक्स ऑफ अकाउंट्स। एंड द सेकंड स्टेप इज रिकॉर्डिंग, लिख के हर ट्रांजेक्शन को क्रोनोलॉजिकली रिकॉर्ड करो, एंड दैट वॉज माई जर्नल, राइट। एंड द थर्ड स्टेप इज वॉट, क्लासिफिकेशन। What is the meaning of classification? Grouping of the similar items at one place. एक ही तरह की आइटम को एक जगह पे रखना है. This is what we call classification. For that purpose, we prepare this ledger. And ledger is being called book of final entry as well, right? उसके बाद जर्नल और ledger के जो difference के 5-7 points मैंने आपको करवाए थे, that you have to learn. आपको ledger की characteristics के बारे में पता होना चाहिए, ledger की फॉर्मेट के बारे में पता होना चाहिए, हाउ द लेजर फॉर्मेट इज बीइंग प्रिपेयर्ड। फॉर एग्जांपल, आई एम गोइंग टू प्रिपेयर रेंट अकाउंट, सो ऑन लेफ्ट हैंड साइड द फर्स्ट कॉलम विल बी डेट, देन इट इज ऑफ पर्टिकुलर, देन अ स्मॉल कॉलम वी प्रिपेयर लेजर फॉलियो, लेजर फॉलियो और जर्नल फॉलियो, व्हाट वी कॉल इट, लेजर बनाते हुए कॉलम का नाम लेजर फॉलियो ही है, इट्स जर्नल फॉलियो, देन वी हैव अमाउंट, देन ऑन right hand side same columns, date, particulars, journal folio, and this is amount. At top we write credit. ठीक है जी, how many columns are there? 1, 2, 3, 4, और 4 ही दूसरी साइड पे. If somebody asks from you how many columns we prepare here, 8 columns we prepare here. ठीक है, so with the help of a single vision we can come to know एक particular account का कितना balance है. These accounts are basically telling us what is the closing balance of a particular account is in our hand. Like if I am preparing cash account, I am preparing loan account, I am preparing rent account, these all accounts will be telling me the closing balance of that particular account. So this is being prepared for all assets, for all liabilities, for all expenses, for all incomes. डिफरेंस देखना दोनों में, थ्योरी में और कोई खास नहीं है इसमें. जर्नल एंड लेजर, पहला कॉलम मैं बोलूंगी जर्नल का और सेकंड कॉलम मैं बोलूंगी लेजर का. अगर जर्नल की हम बात करें तो जर्नल इज अ बुक ऑफ प्राइम एंट्री, लेजर इज अ बुक ऑफ फाइनल एंट्री, राइट. जैसे ही ट्रांजेक्शन होती है उसी टाइम हम उसे लिख के रिकॉर्ड करते हैं किस पे, जर्नल में. सो जर्नल इज अ फर्स्ट स्टेज, और जब ट्रांजेक्शन जर्नल में रिकॉर्ड हो जाती है उसके बाद हम लेजर बनाते हैं. It means ki who is the predecessor and who is the successor? Which one is the predecessor? Which is to be done first? Journal is a predecessor. ठीक है? That ledger succeeds journal and journal precedes ledger. ठीक है? आगे चलते हैं. Narration for journal, for every entry I write a narration, but ledger के लिए कोई भी narration की requirement नहीं है. Then we have relevant information can't be ascertained readily, that is cash in hand can't be found out very easily. Journal में हर दिन की आप entry डाल रहे हो और आपको उस month के end का cash in hand नहीं पता चलेगा, क्योंकि total करना बहुत ही time consuming process रहेगा. But had you been preparing cash account, तो उस account का balance आपको बता देगा what is the cash you are carrying. Journal is not balanced, every account is balanced. बैलेंसिंग होती है, जो साइड बड़ी होती है दूसरी साइड का टोटल भी हम सेम लिख देते हैं, फिर दोनों के डिफरेंस को हम बैलेंस कैरी डाउन लिखते हैं. सो दीज आर द पॉइंट्स ऑफ फ्यू पॉइंट्स ऑफ डिफरेंसेस बिटवीन योर लेजर एंड जर्नल. अदरवाइज तो ही ऑलवेज सुजेस्ट कि फर्स्टली पास द जर्नल एंट्रीज एंड देन प्रिपेयर लेजर अकाउंट, बट सो मेनी लेजर अकाउंट्स यू कांट प्रिपेयर फॉर एग्जामिनेशन पर्पस. सो एनी few points he may give and he can ask you iska closing balance calculate kariye, so like that way he will be asking in the paper closing balance of any account he may ask. Kuch mcq hai is extra book mein that I am going to read. Ledger is prepared after dash journal, easy. Ledger is also known as Ledger is also known as book of book of final entry. When we transfer entries from journal to ledger, this process is called when we transfer the entries from journal to ledger, we call it posting. And when we find out the closing balance of any ledger account, we call it balancing.
ये दोनों टर्मिनोलॉजीज आपको पता होनी चाहिए. While preparing ledger, if debit and credit are not same, what we do? Balancing. Yes. अगर दोनों साइड बराबर हैं फिर तो बैलेंसिंग फिगर निकालनी नहीं है. ठीक है, अगर डेबिट साइड बड़ी है या क्रेडिट साइड डेबिट से बड़ी है तो उस केस में यू नीड टू बैलेंस इट. इन लेजर वी शो द फोलियो ऑफ विच बुक? जर्नल. और इन जर्नल वी शो द फोलियो ऑफ लेजर. लाइबिलिटी बैलेंस इज ऑलवेज क्रेडिटेड और डेबिटेड? Liability balance is always debited or credited? Credited. Good. Purchase account always shows that balance? Dash balance. Purchase account always shows dash balance? Purchase credit hai. Purchase expense hai. Debit hai. Debit balance hai. Asset always shows that dash balance? Assets always shows debit. Good. Capital always shows that balance? Capital is my liability, bhai. Towards the owner, debit hai. Very good. अच्छी तैयारी हो रही. हाँ, एक चीज नहीं, debit नहीं तो credit होगा ही. Drawings always shows which balance? Drawings always shows which balance? अगर capital students credit है तो drawing का बिल्कुल उससे opposite है. वो debit होगी हमेशा. After preparing ledger, we prepare. After preparing ledger, we prepare trial balance. वो अभी हमने नहीं किया तो छोड़ देते हैं. True false. The final entry is made in the ledger. True. We record all transactions in the journal, then ledger, and then trial balance. This is also true. Posting means showing entries in the trial balance. False. Posting means showing the entries in ledger. In a ledger, some accounts are balanced and some accounts remain unbalanced. सारे अकाउंट्स को बैलेंस करना होता है. ठीक है, सो इट इज फॉल्स. एसेट्स ऑलवेज हैव डेबिट बैलेंस एंड लायबिलिटीज ऑलवेज हैव क्रेडिट बैलेंस. ट्रू और फॉल्स? ट्रू. ओके, मिस्टर स्मॉल्स अकाउंट शोज डेबिट बैलेंस ऑफ ₹820. मिस्टर स्मॉल्स अकाउंट शोज, small is a personal account, debit balance of ₹820. What does the balance of account at the end of month means? What does the balance of the account at the end of the month means? Mr. Small ka debit balance hai 820. Iska kya matlab hai? Saal ke end mein iska balance debit hai 820. What does it mean? बैंक बुंक नहीं है, आपने मेरे को इसकी नेचर बतानी है. हाँ हाँ, ऐसे ही बतानी. बताओ. बैंक को देने पर्सनल अकाउंट है और आपके बिजनेसमैन का नाम मिस्टर बिग है, ये स्मॉल का डेबिट बैलेंस है. हाँ, स्मॉल्स बैलेंस डेबिट बैलेंस. स्मॉल इज गोइंग टू बी द क्रेडिटर ओवर हियर. अगर लिखा हो मिस्टर स्मॉल ओज ₹820 टू मिस्टर बिग, यस वो हमारा देता है. सो यू नीड टू आइडेंटिफाई द ट्रांजैक्शंस विद कॉशन. लेचर में कुछ खास नहीं है. एनी डाउट, एनी अदर डाउट फ्रॉम लेचर चैप्टर दैट यू कैन आस्क. नहीं तो कैश बुक स्टार्ट करते हैं, उसके मेन पॉइंट्स डिस्कस करते हैं. नहीं, सिर्फ डबल कॉलम आनी. सिंगल कॉलम तो कैश अकाउंट ही है, वो लेचर में कवर होता है. लेट मी प्रिपेयर द फॉर्मेट ऑफ डबल कॉलम कैश बुक. डेट, पर्टिकुलर्स,
ना, जर्नल फोलियो था इसमें। पहला कॉलम कैश का, दूसरा कॉलम बैंक का, ठीक है। डेट so these are the columns, same columns you will be repeating on this side, right? And you will be writing here credit. This is the credit side of cash book. Usually it gets started with cash in hand. Agar ye cash in hand hai to two balance brought down cash ke column mein, lekin bank column mein likha saath mein credit hai, bank balance credit likha hai bracket mein, so I will be writing it on the credit side. और अगर कई बार वो लिखता है बैंक ओवरड्राफ्ट, तो भी आपने उसे क्रेडिट साइड पे लिखना है, बिकॉज इट इज आर लायबिलिटी। हमारी तरफ से, बैंक की तरफ से हम क्यों सोचेंगे? वी ऑलवेज थिंक फ्रॉम आवर ओन साइड। बैंक का बैलेंस क्रेडिट है, मींस हमारे लिए इनफ्लो कैसे हुआ? लायबिलिटी और एसेट सोचना। कैश बुक इज अ रियल अकाउंट, आपने एसेट और लाइबिलिटी सोचना, ठीक है। कैश के बारे में कुछ नहीं कहा तो इट मींस कि वो डेबिट ही है, आपने डेबिट साइड पे लिखना है। बैंक के बारे में अगर कुछ नहीं कहा तो वो भी डेबिट ही होगा, लेकिन साथ में अगर वो क्रेडिट लिख देता है, यू आर सपोज टू राइट इट ऑन द क्रेडिट साइड बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। अगर वो क्वेश्चन स्टार्ट करता है कैपिटल इंट्रोड्यूस इन द बिजनेस, तो भी टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। डेबिट में क्या क्या लिखूं? कैपिटल इंट्रोड्यूस इन द बिजनेस रुपीज 5 लाख। माई गुडनेस, हैव यू प्रिपेयर्ड फॉर योर एग्जाम्स? हैव यू स्टार्टेड द प्रिपरेशन? नो। कैश अकाउंट डेबिटेड टू कैपिटल, एंट्री नहीं करनी, माइंड में एंट्री चलाओ। कैश अकाउंट डेबिटेड टू कैपिटल, सेल्स 10,000 का सामान बेचा, 2 सेल्स, 20,000 का सामान खरीदा, बाय परचेसेस। ऑब्वियस है, सेल अगर इधर है तो परचेसेस रिवर्स है, बाय परचेसेस। मान लो चेक इशू किया है तो बैंक में लिखेंगे सेल करी, चेक मिला, एंड चेक डिपॉजिटेड इनटू बैंक ऑन द नेक्स्ट डे। नेक्स्ट डे की एंट्री करेंगे, अभी एंट्री होगी चेक इन हैंड अकाउंट डेबिटेड टू सेल्स, और जब बैंक में चेक भेजेंगे तो एंट्री बनेगी बैंक अकाउंट डेबिटेड टू चेक इन हैंड। अगले दिन जब भेजेंगे चेक इन हैंड, अगले दिन ही कर रही हूं वो तो एंट्री बता रही हूं आपको। व्हेन यू रिसीव द चेक एंड यू सेंड इट टू द बैंक ऑन द नेक्स्ट डे, इफ यू आर सेंडिंग इट ऑन द सेम डे टू द बैंक, तो एंट्री क्या बननी है? बैंक अकाउंट डेबिटेड टू सेल्स। नेचर चेंज होगी ना, अगर सेम डे होता तो मैं यहाँ पे टू सेल्स लिखती, अमाउंट तो भी बैंक के कॉलम में लिखती, लेकिन अब अगले दिन भेजा तो नेचर चेंज हो गया, जो मेरे हाथों में चेक पड़ा था मैंने बैंक को पकड़ा दिया। Getting it? So like that way you need to consider it. What about the contra entries, which are to be written on both the sides of your cash book? When you withdraw the money from bank for personal, no, for personal use, not for personal use, for which use? Yes, for business. Bank account debited to cash. साथ में contra का C और amount आएगी bank के column में। मैंने गलत बोला ना, बैंक अकाउंट डेबिटेड टू कैश, ये वाली एंट्री पता किसकी है? व्हेन वी डिपॉजिट द कैश इनटू बैंक, दिस इज व्हाट, व्हेन वी डिपॉजिट द कैश इनटू बैंक, इधर क्या लिखेंगे? बाय बैंक। अमाउंट कहां पे लिखेंगे? कैश के कॉलम में। अब बताओ अमाउंट विथड्रॉन फ्रॉम बैंक फॉर पर्सनल यूज क्या एंट्री होगी? फॉर पर्सनल यूज, फॉर पर्सनल यूज। कहां पे लिखूं? इधर लिखूं कि उधर लिखूं? बिल्कुल ठीक है, क्रेडिट में आएगा बाय ड्रॉइंग्स। कैश विड्रॉन फ्रॉम बैंक फॉर ऑफिस यूज, नहीं पहले वाली, मतलब टू कैश ही लिखूं इधर? हाँ क्या लिखूं? कैश अकाउंट डेबिटेड टू बैंक, टू बैंक आएगा इधर, तैयारी नहीं है, बाय कैश आएगा इधर।
इफ वी रिसीव अ चेक फ्रॉम सुहेल एंड वी ट्रांसफर इट टू अब्बास, क्या एंट्री होगी? वी रिसीव द चेक फ्रॉम सुहेल एंड वी एंडोर्स इट टू अब्बास, हाँ नहीं आए? यहां तो दोनों साइड पे आए, बैंक अकाउंट डेबिटेड टू सुहेल और इधर आएगा बाय अब्बास बैंक वाले कॉल, ना लिखो। अगर एंडोर्स चेक डिसऑनर हो जाता है, अब्बास मेरे को कहता है जो चेक तूने मेरे को दिया था ना सुहेल का, वो डिसऑनर हो गया, वो भी एंट्री नहीं आई, क्योंकि तब एंट्री होगी सुहेल अकाउंट डेबिटेड टू अब्बास, दोनों पर्सनल अकाउंट है, कैश का तो लेना देना ही नहीं हुआ, कुछ देने पड़ेंगे, दैट विल बी अ जर्नल एंट्री, दैट विल नॉट कम इन द कैश बुक ना, देने पड़ेंगे तो आप लेंगे किससे? यू विल टेक फ्रॉम सुहेल एंड यू विल गिव टू अब्बास, ठीक है? नहीं आए, व्हेन एंडोर्स चेक गेट्स डिसऑनर्ड इट इज नॉट टू बी रिकॉर्डेड इन आवर कैश बुक, बैंक चार्ज इज डिडक्टेड बाय बैंक। अच्छा, इसमें भी कोई एंट्री नहीं आएगी, वाओ गुड, बाय बैंक चार्जेस, कौन से कॉलम में? बैंक के कॉलम। हाउ विल यू एडजस्ट द केस व्हेन ही राइट्स इन द पेपर और इन द क्वेश्चन डिपॉजिट द एक्सेस ऑफ रुपीज 2000 इनटू बैंक, डिपॉजिट द एक्सेस ऑफ रुपीज 2000 इनटू बैंक, व्हाट इट मींस? अच्छा, नहीं कैश बुक पढ़ा ही नहीं है, टेस्ट हो चुका है ना आपका, फिर पेड इनटू बैंक एक्सेस ऑफ रुपीज 2000 इनटू बैंक। अच्छा, बीआरएस वाला, बीआरएस तो मैंने करवाया नहीं अभी तक, जब वो खुद लिखता है क्वेश्चन में कि 2000 से जितना ज्यादा कैश है मींस वो चाहता है कि मैंने 2000 अपने पास रखना है, बाकी बैंक में जमा करवाना है, उसका मतलब है कि 2000 इज द क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश, वो खुद मेरे को बोल रहा है कि 2000 अपने पास रखो, दैट विल बी बाय बैलेंस कैरी डाउन 2000 इन माय कैश कॉलम। आप रफ वर्क में अपना खुद का बैलेंस निकालोगे, मान लो बैलेंस आता है कैश का 4200, डेबिट साइड का टोटल करके क्रेडिट साइड का टोटल उसमें से माइनस किया, आपके अकॉर्डिंग आंसर बनना चाहिए 4200, वो कहता है 2000 मैंने अपने पास रखना है, व्हाट इज द एक्सेस अमाउंट? 2200, दैट वी विल डिपॉजिट टू बैंक, और उसकी कॉन्ट्रा एंट्री बनेगी बैंक अकाउंट डेबिटेड टू कैश, बैंक के कॉलम, और दूसरे साइड पे भी आएगा बाय बैंक, कितना बैंक में जमा करवाया, बस आपने 4200 को दो हिस्सों में स्प्लिट कर दिया भाई, अगर ये लाइन ना लिखी होती तो आप बाय बैलेंस कैरी डाउन लिखते 4200, अब उसने खुद बोला है 2000 से जितना ज्यादा है बैंक में जमा करवा दो, मैंने कैश इन हैंड इतना रखना ही नहीं, ठीक है? सो यू विल बी डूइंग द क्वेश्चन एज यूजुअल, आप जैसे आम क्वेश्चन करते हैं वैसे करो, आप अपना कैश इन हैंड क्लोजिंग बैलेंस निकालो और फिर डिफरेंस आप देखो कितना आता है, जितना एक्सेस मनी है वो आप बैंक में जमा करवा दो, एंड में एंट्री डालेंगे और बैंक कॉलम का आंसर ये वाली एंट्री डाल के आए, कैश का तो उसने खुद बैलेंस दे दिया, ठीक है? बैंक के कॉलम का आंसर आप अभी नहीं निकालोगे, जब तक कॉन्ट्रा एंट्री की पोस्टिंग नहीं होगी तब तक आप बैंक के कॉलम का आंसर नहीं निकाल पाओगे, सो दिस थिंग ऑल्सो यू हैव टू कीप इन माइंड। एनी अदर पॉइंट विच डिस्टर्ब यू अबाउट कैश बुक, कोई और पॉइंट जो आपको डिस्टर्ब करता है कैश बुक में से? ओके, लिसन द क्वेश्चन, गुड्स परचेज रुपीज 10,000 ऑन क्रेडिट, ये मैंने उस दिन भी डिस्कस किया था, फ्रॉम जॉनसन ट्रेडर्स विल नॉट बी रिकॉर्डेड इन द कैश बुक, वाई? गुड्स परचेज रुपीज 10,000 फ्रॉम जॉनसन ऑन क्रेडिट विल नॉट बी रिकॉर्डेड इन कैश बुक, वाई? बिकॉज इट इज ऑन क्रेडिट, बिल्कुल ठीक। चेक ऑफ रुपीज 2000 रिसीव्ड फ्रॉम सोहन एंड सेंट टू बैंक ऑन द सेम डे, ऑन विच साइड ऑफ द कैश बुक यू विल रिकॉर्ड इट? चेक रिसीव फ्रॉम सोहन एंड सेंट टू बैंक ऑन द सेम डे रुपीज 2000, ऑन विच साइड ऑफ द कैश बुक यू विल रिकॉर्ड इट? बिल्कुल ठीक है, और बैंक के कॉलम में लिखेंगे अमाउंट और लिखेंगे टू सोहन, बैंक अकाउंट डेबिटेड टू सोहन, बिल्कुल ठीक। चेक रिसीव फ्रॉम राकेश ऑन 15th जनवरी फॉर रुपीज 5000 विच वॉज नॉट सेंट टू बैंक ऑन द सेम डे, हाउ विल यू ट्रीट दिस ट्रांजेक्शन इन कैश बुक? यू रिसीव्ड अ चेक ऑफ रुपीज 5000 ऑन 15th जनवरी फ्रॉम राकेश
and this was not sent to bank on the same day, how will you treat it in the cash book? बोलो दोबारा बोलो. मैंने बोला how will you treat it in the cash book? हाँ, उस दिन उसकी एंट्री जरूर होगी लेकिन कैश बुक में नहीं आएगी. एंट्री क्या होगी? चेक इन हैंड अकाउंट डेबिटेड टू सोहन. सोहन इज अ गिवर, क्रेडिट द गिवर, और चेक मेरे को मिल रहा है. मैं उस दिन बैंक में नहीं भेज रही. आई एम कीपिंग दैट चेक इन टू माई हैंड ओनली, सो आई विल बी कॉलिंग इट चेक इन हैंड अकाउंट डेबिटेड टू सोहन. बिल्कुल ठीक. कौन से कॉलम में? बिल्कुल ठीक. इनकम टैक्स पेड बाय चेक. राइट साइड पे क्या लिखूं? बाय क्या लिखूं? गुड गुड वेरी गुड. बाय ड्रॉइंग्स लिखना. इनकम टैक्स इज ऑलवेज टू बी टेकन एज ड्रॉइंग. सिमिलरली एलआईसी प्रीमियम पेड बाय चेक. एलआईसी प्रीमियम पेड बाय चेक, यस बाय ड्रॉइंग. से जाके वहां पे बाय एलआईसी प्रीमियम मत लिख देना. और क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं आना. ही मे आस्क इन एमसीक्यू व्हिच अकाउंट इज टू बी क्रेडिटेड. यू विल बी कॉलिंग इट इंश्योरेंस इज टू बी सॉरी डेबिटेड. व्हिच अकाउंट इज टू बी डेबिटेड? सो डेबिटेड मींस यहां पे ड्रॉइंग्स डेबिट होंगी ना कि एलआईसी डेबिट होगा. अगर ये सिर्फ ये लिखा है चेक रिसीव फ्रॉम सूरज पाल फॉर रुपीज 8,000 ऑन 15 फरवरी, हाउ विल यू ट्रीट? यस, अगर खुद कुछ नहीं कहता तो हम ये मान के चलेंगे उसी दिन बैंक में डिपॉजिट हो गया, बैंक अकाउंट डेबिटेड टू सूरज पाल आए. गुड. बैंक ओवरड्राफ्ट मींस, फर्स्ट ऑप्शन देखो, मनी ओवरड्रॉन फ्रॉम बैंक, कैश पेड टू क्रेडिटर्स, परचेज गुड्स थ्रू चेक, डिसऑनर ऑफ अ चेक. बिल्कुल ठीक. मनी ओवरड्रॉन फ्रॉम बैंक. डैश कैश बुक हैज कॉलम ऑफ कैश ओनली, सिंगल कॉलम. ठीक है, तो सिंगल कॉलम हम लोगों ने किया नहीं है. अमाउंट का कॉलम ही होता है ना, बस जो कैश की ट्रांजेक्शन है बस वही लिखनी है. चेक वाली ट्रांजेक्शन नहीं लिखी जाती. बट दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ आवर सिलेबस, व्हाई वी आर डिस्कसिंग इट. हाँ, तो बैंक अकाउंट बनाएंगे अलग. वहां पे दो अकाउंट बनेंगे, वन इज कैश बुक एंड अदर इज बैंक अकाउंट. ठीक है, तो कॉन्ट्रा नहीं, मतलब अगर सिंगल कॉलम है तो कॉन्ट्रा है ही नहीं. कॉन्ट्रा यहाँ पे आ नहीं. जैसे बैंक में पैसे जमा करवाए, एक एंट्री कैश अकाउंट में आ जाएगी, एक बैंक अकाउंट में आ जाएगी. ठीक है, सो वी शुड नॉट रेफर दैट बिकॉज इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ आवर सिलेबस. कैश बुक ऑलवेज शोज द डैश बैलेंस. कैश बुक ऑलवेज, यस दैट. और कैश कॉलम ओनली, बैंक कॉलम का तो उलट भी हो सकता है. ठीक है, और कोई डाउट है? एनी अदर डाउट? यस ऑनलाइन स्टूडेंट, डू यू वांट टू आस्क एनीथिंग? जीएसटी की पोस्टिंग भी सिखाई हुई है ना. जीएसटी जैसे सेल के साथ जीएसटी है तो टू सेल लिखा, साथ में क्या लिखना है? सेल के साथ इनपुट नहीं होता बेटे जी, सेल के साथ आउटपुट होता. अगर आईजीएसटी है तो अकेला वो लिख देना, अगर दोनों है तो टू आउटपुट सेल के साथ, टू आउटपुट सीजीएसटी, टू आउटपुट एससीएस. सिमिलरली परचेजेस के साथ बाय परचेजेस, बाय इनपुट सीजीएसटी, बाय इनपुट एससीएसटी. अमाउंट आपको कैलकुलेट करनी आती है, कैसे कैलकुलेट करना है? परसेंटेज लगा के. दोबारा बोलो. यहाँ पे 6% रेट नहीं लिखना. अकाउंट बनाना कहाँ आना है? एमसीक्यू आना है. यस, लेट्स प्लान कि आफ्टर एग्जाम वी विल पिक विच चैप्टर. कैश बुक का मेरे को देख. यस, पैटी कैश बुक इज अ पार्ट ऑफ योर सिलेबस दैट वी विल कवर आफ्टर एग्जाम. थेरी ही है, उसकी प्रेपरेशन नहीं है, प्रैक्टिकल नहीं आते उसके. परचेसेस, उसके बाद सब्सिडरी बुक्स एक चैप्टर हमारा रहता है, वो करेंगे. बीआरएस एंड डेप्रिसिएशन फर्स्ट टर्म का है ना, इसने टर्म वाइज नहीं ना दिया.
हमारा डेप्रिसिएशन बीआरएस और सब्सिडी बुक्स रहता है फर्स्ट टर्म का। हाँ हाँ टर्म टू में ही आएगा। मैंने अगर वो वाला न्यूज सच है तो आपका फाइनल टर्म बोर्ड से ही आना है, तो वी कांट स्किप एनीथिंग, और उसमें सेकेंड टर्म के ही आएंगे। हमने तो सारा करना है ना, बिकॉज कौन सी नहीं, बोर्ड में फर्स्ट टर्म क्यों आएगी, बोर्ड में सेकेंड टर्म ही आएगी। ये नहीं आएंगे, ये नहीं आएंगे।